गला खराब, ये सब सर्द मौसम की वजह से जरासीम का गलबा हो जाता है। इसके लिए शहद खाना मुफीद है। आप खुद मुलाहिजा करें, क्या शहद की सिफत। कहा जाता है कि शहद हर बीमारी का इलाज है। हम अब मेडिकल साइंस ने भी तस्दीक कर दी है। अमेरिका में होने वाली एक तहकीक के मुताबिक गले की सोजिश में मुब्तला अफराद दिन में 3-4 बार शहद चाय में मिलाकर ले या ऐसा ही शहद ले। यही रिसर्च है। शहद और नींबू हम वज़न बराबर वज़न के मिलाकर दिन में 4 बार ले सकते हैं। ये भी जरासीम कुश है। या चाय बनाकर जिसमें अदरक वगैरह हो, ये सब सर्दी की वजह से हो जाता है, क्योंकि हवा में बैक्टीरिया, वायरस, जरासीम फैलते हैं। वो हमें हमारे मुदाफ़ी निज़ाम पर हमला करते हैं। जिसका निज़ाम कमज़ोर हो उसको गला वगैरह ख़राब हो जाता है। तो इसी तरह इसमें सब्ज़ इलायची भी बहुत काम देती है। उसको भी दिन में चबाते रहना। कोल्ड, cough, sore throat and fever. Weather changes, summer goes, winter or cold season comes in. It brings bacteria, flu, virus and germs with it. They spread everywhere. We hail them. They attack on our immune system. If anybody is of weak immune system and gets to become the victim of these germs, then gets cold, sore throat, cough and fever. सही पड़ी है। इसके लिए शहद औला ने इसमें तासीर रखी है। औला ने बता दिया है कि शहद में शिफा है। शहद बीमारी के बगैर भी हर दिन खाना चाहिए, तो खाना इसका फ़ायदा देता है। तो शहद के लिए पता याद रखें: वानी शहद फरोश, गुडूरा, पुलवामा। नंबर 9697945950।